हे गाइस, वेलकम है आप सभी लोगों को मेरे चैनल पे। मैं हूं श्वेता। आज मैं लेकर आ गई हूँ एक और नया तड़कता भड़कता हुआ चैलेंज, जो कि बहुत सारे मैंने फनी चैलेंजेस किए हैं, जिसके सारे लिंक आप लोगों को आई थिंक नहीं यार आई बटन एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना मत भूलना, वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, मुझे किसी ने रिक्वेस्ट किया था कि आप ऐसा भी कुछ चैलेंज करो, तो मैंने सोचा ठीक है करते हैं, देखते हैं, इतने सारे कर लिए तो ये भी सही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और अच्छा लगा तो वही लाइक शेयर यार करो, और जो लोग नए हो भर भर के बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करो, ताकि और भी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और थोड़ी सी गर्मी है इसलिए मैंने फ़ैन ऑन कर रखा है, आवाज़ नहीं आ रही है तो हेडफोन लगा लो यार, चिंता की कोई बात नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ओके, जैसे कि कहा, मुझे कुछ हिचकी करनी पड़ेगी। हिचकी जैसे आती है हमें, तो हिचकी तो आ जाती है अचानक से, हम तो खुद नहीं ला पाते। तो अभी तो मुझे कोई भी हिचकी नहीं आ रही है, तो मैं क्या करूं, मैं वही सोच रही थी क्यों ना हम लोग खुद से लाते हैं। कभी कभी तो अपने आप से लाया भी करते हैं, तो खुद लाकर अगर ये किया जाए तो कैसा लगेगा, ये चल आप लोगों से शेयर कर लेते हैं। क्योंकि कब हिचकी आ रही है डेट टाइम हम लोग तो कैमरा लेकर नहीं बैठ सकते, जहाँ हिचकी आ रही है अभी कैमरा लेकर बैठ जाएं। अगर इस वीडियो के एडिट करते करते मुझे कोई भी हिचकी आई तो डेट टाइम मैं ज़रूर शेयर करूँगी। पर अभी जो है, अभी मुझे कोई हिचकी नहीं आ रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना, चलो नहीं आ रही है तो क्या हुआ यार, खुद से जितना होता है वही कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपना हिचकी वाला चैलेंज। ओके, ये वाला नहीं था होता नहीं है ना अपने आप से। हाँ, मैं खुद से ना ब्राप कर सकती हूँ, पहले बहुत करती थी बचपन में। करके दिखाऊँ एक? ये मैंने किया। ओके, वन मोर। हाँ, ये होता है। सॉरी, ये हिचकी चैलेंज है, ब्रप चैलेंज नहीं है। अगर रिक्वेस्ट आया तो करेंगे फिर। ओके, सो हिचकी वन मोर टाइम। क्या होता है ना, जब आपको हिचकी आती है डेट टाइम, आपको कुछ भी हो, मतलब आप पानी पीते हो, आप ये करते हो, आप वो करते हो, पर आपकी हिचकी जाती नहीं है। पर कुछ टाइम बाद अचानक से चली जाती है, और जब नहीं आती है तो आती नहीं है, बस यही हाल है। अगेन, हाँ। पर हाँ, ये कभी कभी बहुत डेंजरस भी होता है। तो कहते हैं जब बहुत डेंजरस होता है तो पीठ में जोर जोर से थप्पड़ मारने चाहिए, ताकि आपकी हिचकी बंद हो जाए। और या फिर यहाँ पर आपको अच्छे से ऐसे करना चाहिए तो हिचकी बंद हो जाती है। स्पेशली जब आप कुछ खा रहे होते हो डेट टाइम, अगर कोई खाना आपके यहाँ से आकर अटक जाता है, डेट टाइम भी हिचकी होती है, तो वो भी बहुत भयानक होती है। तो अगर आप घर पे कुछ नहीं कर सकते हो तो जल्दी से जल्दी अपने पास वाले हॉस्पिटल में जाया, मतलब चले जाना डेट टाइम, क्योंकि ये डेट टाइम बहुत डेंजरस होता है। ओके, तो हम लोग कंटिन्यू करते हैं। कभी कभी नहीं हो रहा है, मैं क्या करूँ। खुद से कितना लाऊं यार। और शायद नहीं होगा, बहुत कर लिया ऐसे। ज़्यादा करते करते आप हाफ भी हो जाते हो ना, मतलब आप टायर्ड हो जाते हो, फिर नहीं होता है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा लाइक करना मत भूलना, वीडियो को जितना हो सके शेयर करना भर भर के। और जो लोग नए हो बेल आइकन के सब सब्सक्राइब करो। या इतनी बार क्यों बोलना पड़ता है, आप लोग तो वैसे ही कर सकते हो। इतने प्यारे प्यारे आप मेरे दोस्त हो, इतने प्यारे प्यारे फ्रेंड्स हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कोई चैलेंज के साथ। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।